हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो कैसे हो सब। तो फ्रेंड्स आज बात करते हैं मेरे न्यू ब्लॉग में। तो फ्रेंड्स एक बात बोल रहा हूँ, तो मैंने ये दाढ़ी दूढ़ी कटवा ली है, तो मैं कैसा लग रहा हूँ बताना कमेंट में। तो गाइस आज हम जाएंगे, कार का थोड़ा काम है तो वहाँ पे व्हील वाल से चेंज कराने हैं उसके। तो फ्रेंड्स मेरे आगे, तो चलो निकलते हैं। गाइस साहब आज जाके बात करेंगे। ना भाई जान लग रहे ठीक है बैठ के गड्डी में, बहुत टाइम ले दिया भाई थाने तो। वही है कि यहाँ से जहाँ होना था, चला फिर उतरा प्रधान है करवा इसके व्हील वाल चेंज देखा वही। चलो लगे रहो लोग। सोच रहे दिन पता नहीं क्या हो रहा है, जहाज जैसी बात दे रही है तो बैरिंग टूट गई जैसा नहीं। गड्डी गंजी कर दी, व्हील चेंज कर रहा है खड्डे से रखा नहीं एक साइड भाग। आहो पूरे तंग कर दिए थे व्हीला ने, सोरे कन्या में लगा दे। भाई बहुत मोटा कर दिया, आपको 16 है जॉन है कट है। हैं किने बढ़िया तुम्हें। तो फ्रेंड्स व्हील हो गए यहाँ से चेंज, यहाँ से निकलने वाले थोड़ी देर बाद। उसके बाद देखा क्या कराएंगे क्या नहीं, तो मिलेंगे थोड़ी देर बाद फ्रेंड्स। चला फिर ला वही गड्डी होगी सेट, व्हील वाल चेंज। अब चला वापस अपने प्लस पर। कौन बेच देगा तो इन्हें कर ले पीछा। तेन्यू कह रहा समोसे समोसे लेकर यू गाँव में वो इंत देख कर सिस्टम है ना। वाल चेंज करा दिए गड्डी के। तो व्लॉग अच्छा लगे होगा तो गाइज लाइक और सब्सक्राइब करियो, और मिलते हैं मेरे नेक्स्ट व्लॉग में। आज के लिए इतना ही। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय।